गाइस, मेरा नाम है सौरभ। आप देख रहे हैं टेक बिल्ड्स। और गाइस, आज हम बनाने वाले हैं एक 30,000 का मल्टीपर्पस पीसी बिल्ड जो कि आपकी गेमिंग, स्ट्रीमिंग, एडिटिंग सारा कुछ ही करवा देगा। इस बिल्ड की दो खासियत हैं कि पहला, ये तो बना है हमारे जो लॉकडाउन की वजह से नए प्राइजेस आए थे उनके ऊपर, और साथ ही में ये हमें इसके सारे कंपोनेंट्स ऑनलाइन ही चूज़ करे गए हैं, तो आप उन्हें ऑर्डर भी कर सकते हैं। सारे कंपोनेंट्स के लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, प्लीज़ वहाँ से चेकआउट कर लेना। और दूसरी चीज़ ये थी कि ये जो पीसी बिल्ड होने वाला है, इससे आपको 60+ एफपीएस मिल जाएगी मीडियम सेटिंग्स पे। और जो दूसरे गेम्स होते हैं, ये सारे तो ट्रिपल ए टाइटल्स पे होगा, लेकिन वैलोरेंट या सीएसगो जैसे लाइट गेम्स जो होते हैं उन पे आपको 60 से तो बहुत ज़्यादा ही एफपीएस मिल जाएगी। अराउंड 100 to 120 एफपीएस तक आप आराम से अचीव कर सकते हो इस बिल्ड के थ्रू। तो अब जल्दी से चलते हैं हमारी वीडियो की तरफ। तो गाइज़, अब जल्दी से शुरू कर लेते हैं हम अपना बिल्ड। और गाइज़, इसमें हम यूज़ करने वाले हैं सबसे पहली चीज़ जो हमारा मदरबोर्ड होगा, वो होगा हमारा गीगाबाइट B450M DS3H। ये वाला जो मदरबोर्ड है, इसमें हमें रैम लगाने के 4 स्लॉट्स मिलते हैं और ये अप टू 32 GB तक रैम सपोर्ट करती है। साथ ही में ये हमारे 3000 सीरीज़ के प्रोसेसर को भी आउट ऑफ द बॉक्स सपोर्ट करता है, और इसलिए हम इसमें एक 3000 सीरीज़ का प्रोसेसर भी लगा सकते हैं बाद में अगर हम चाहें तो। अभी के लिए हम यूज़ करेंगे Ryzen 5 2400G, जिसमें जो कि एक APU है, और ये आता है RX Vega 11 ग्राफिक्स के साथ। इस वाले CPU को Ryzen 3 की जगह चूज़ करने का मेरा एक ही वो चॉइस थी कि जो ये वाला CPU है, इसमें हम मिलते हैं 4 कोर और 8 थ्रेड, जो कि हमें Ryzen 3 में नहीं मिलते, और इसलिए वो कहीं ना कहीं एडिटिंग और स्ट्रीमिंग में थोड़ा इससे पीछे रहता है। वैसे तो ये एक सेकंड जेन का प्रोसेसर है, लेकिन जो 3400G था उसमें आपको ज़्यादा डिफरेंस नहीं मिलता 2400G से, सिर्फ क्लॉक स्पीड्स में थोड़ा बहुत डिफरेंस होता है। वैसे क्लॉक स्पीड्स की अब बात करी ही है, तो ये वाला जो प्रोसेसर है, ये आता है मैक्स बूस्ट क्लॉक ऑफ 3.9 गीगाहर्ट्ज के साथ। और क्योंकि ये एक AMD का प्रोसेसर है, तो साफ सी बात है कि ये अनलॉक प्रोसेसर भी होगा। अब हम चलते हैं हमारी अगली चीज़ के बारे में, जो कि है हमारी रैम। हम अभी के लिए इसमें यूज़ करने वाले हैं एक 8 GB की स्टिक XPG ADATA की DDR4 8 GB की स्टिक, जो कि 3000 मेगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक्ड है। ये हम अभी एक डुअल चैनल में रैम इसलिए नहीं लगा रहे क्योंकि उसका जो प्राइस है वो इससे ज़्यादा होता है, और अभी लॉकडाउन की वजह से जो रैम का प्राइस है वो ऑलमोस्ट डबल हुआ है। तो अगर आप एक और स्टिक परचेज करते हैं तो बहुत ज़्यादा अच्छा होगा, क्योंकि उससे हमें FPS में बहुत ज़्यादा बूस्ट मिलेगा। क्योंकि तब हमारी जो रैम होगी वो डुअल चैनल में चलेगी, और जब APU के साथ डुअल चैनल रैम होती है तो हमें बहुत ज़्यादा अच्छा इंक्रीमेंट मिलता है हमारी परफॉर्मेंस में। अब ये सब तो होगी हमारी मेन चीज़ें। अब हम बात कर लेते हैं हमारे जो पीसी का कैबिनेट होगा और स्टोरेज होगी। तो स्टोरेज के लिए अभी हम एक SSD नहीं लगा रहे, क्योंकि जैसे कि पता ही है आपको कि जो प्राइजेज़ हैं वो बहुत ज़्यादा इन्फ्लेट हो चुके हैं, और SSD तो पहले से भी ज़्यादा महंगी हो चुकी है। अभी हम यूज़ करेंगे एक HHD, जो कि सीगेट की तरफ से आती है और 1 TB की है, और ये हमें मिल जाती है 3500 की। अगर आप पास SSD के लिए थोड़ा और बजट है, तो फिर आप इस वाले पीसी में लगा सकते हो एक SSD भी, जिससे कि आपको विंडोज़ के बूट टाइम में बहुत ज़्यादा अच्छा इंक्रीमेंट मिलेगा।
वहीं हम बात करें हमारे पावर सप्लाई की, तो हम यूज़ करेंगे अभी के लिए एंटेक एटम V450 पावर सप्लाई। ये एक नॉन मॉड्यूलर पावर सप्लाई है, लेकिन इसमें बहुत ज़्यादा अच्छी कंपनीज़ के जापानीज़ टाइप कैपेसिटर्स लगे हुए हैं, तो ये उन ज़ेब्रॉनिक्स वाली पावर सप्लाई से तो बहुत ज़्यादा अच्छी है। ये हमें अराउंड 2000 या 2000 से 200 रुपीज़ के बीच में मिल जाती है बड़े आराम से। और अब बात करते हैं हमारे कैबिनेट की, तो कैबिनेट इसमें हम एक 3000 रुपीज़ का लगा रहे हैं, जो कि मैं सोचता हूँ थोड़ा महंगा है, लेकिन ये वैसे तो इसकी प्राइस थोड़ी कम होती है, लेकिन वही लॉकडाउन की वजह से इसका भी प्राइस बढ़ा हुआ है। तो हम यूज़ करेंगे एंटी स्पोर्ट्स की आइस 200 TG, जो कि एक मिड टॉवर गेमिंग कैबिनेट है। इसमें आपको फ्रंट में एक RGB पैनल मिल जाता है और बैक में एक 120 mm का रेनबो फैन मिल जाता है। ये जो कैबिनेट है ये हमारे ATX माइक्रो ATX और मिनी ITX मदरबोर्ड को भी सपोर्ट करता है, तो हमारा मदरबोर्ड इसमें बड़ी आराम से फिट आ जाएगा। तो ये वाली चीज़ें ही थी हमारे बिल्ड में, और अगर हम इन सब का टोटल करें तो फिर हमें एक प्राइस मिलती है 29,970 की, अगर हम सब चीज़ों का एकदम एग्जैक्ट टोटल लें। वैसे ये ऑलमोस्ट 30 रुपये कम, सिर्फ 30 रुपये कम है 30,000 से, तो हमारा बिल्ड एकदम ठीक है। अगर आप पास अगर आप चाहें तो इसमें 2-3 इम्प्रूवमेंट्स कर सकते हैं। जैसे अगर आप अपनी रैम, जैसे मैंने पहले बताया, वो डुअल चैनल में चलाएँगे तो बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो कह लो उससे जो हमारी रैम है वो 4000 की है, तो फिर वो आपको कह लो 34,000 का पड़ जाएगा बिल्ड, और साथ ही में एक SSD भी ऐड कर लें, अराउंड 240 GB की तो मिनिमम कर ही लें, क्योंकि इससे ऑलमोस्ट कह लो 50 से 60 GB तो आपका जो विंडोज़ है वो ही ले लेगी अपने आप के लिए। तो एक 240 GB तो मिनिमम होनी ही चाहिए। तो एक SSD आपको अराउंड 3000 तक की मिल जाएगी, 2500 से 3000 की रेंज में। तो ये आपका जो बिल्ड होगा थोड़ा महंगा हो जाएगा, 40,000 तक टच करने लगेगा, लेकिन मेरे को लगता है इतना ठीक होगा। आप अपने कैबिनेट को भी थोड़ा सस्ता वाला चूज़ कर सकते हैं अगर आपको अच्छा लगे, कोई मिल जाता है। मेरे को सबसे अच्छा विद RGB यही मिला, क्योंकि कह लो इसमें एयर फ्लो भी आपको ठीक ठाक मिल जाता है, बहुत अच्छा नहीं कहूँगा, लेकिन ठीक ठाक तो मिल ही जाता है। साथ ही में इसमें RGB भी मिल जाती है थोड़ी बहुत सामने की तरफ, तो आपके बिल्ड को एक बहुत बुरी लुक नहीं देता। वैसे इस वीडियो के लिए तो इतना ही था। अगर आपको कोई क्वेरीज होंगी तो वो कमेंट्स में पूछ लेना। अगर ये वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करना, अगर नहीं अच्छी लगी तो मेरे को बताना कि आपको क्या चीज़ अच्छी नहीं लगी। और अब मिलते हैं हमारी अगली वीडियो में।